एक बार गांव में सूखा पड़ता है, जिससे गांव के सभी इंसान व जानवर प्यास से मरने लगते हैं। बंदर सभी को बचाने की सोचता है। तभी उसे एक पुराना बक्सा दिखाई देता है। बंदर को बक्से में एक फावड़ा मिलता है। बंदर बिना देर किए एक नाली खोदने लगता है। नाली खोदते खोदते वह पहाड़ पर आ जाता है और वहां एक कुआं खोदता है, जिससे बहुत सारा पानी निकालने लगता है। अब नाली से होता हुआ पानी गांव पहुंच जाता है। सारे इंसान व जानवर पानी पीकर अपनी जान बचाते हैं। गांव फिर से हरा भरा हो जाता है और सब खुश हो जाते हैं। लेकिन बंदर रोने लगता है, फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।